आज का सुबह हो चुका है, खड़े हैं पेट्रोल पंप में। हमारा ये नाश्ता बन रहा है, ये इसको बोलते हैं सूजी का हलवा। ये हमारा नाश्ता, ये खड़े हैं पेट्रोल पंप में। अभी हम लोग देखना जले नहीं। डालो शक्कर डाल दो उसमें भी। ठंडा भैया, ठंडा मिजाज से काम कर रहे दीजिए। इतना ठंडा है फिर भी ठंडा मिजाज चाहिए। मोबाइल जो ये लगता है सूजी मेरा होने ही वाला है। हाय हाय, आज सूजी का नाश्ता चलेगा। सुबह सुबह का टाइम है, यहाँ कोई दुकान नहीं है, कुछ नहीं है। पंप पे खड़े हैं हम लोग। थोड़ा डीजल डालना है, उसके बाद यहाँ देखिए ये सूजी अपना नाश्ता होगा। अभी ये सूजी इसमें रखा गया है, तो रखने की जगह कमी है। अब ये कढ़ाई चढ़ गया। अब ये मीठा के साथ नमकीन, ये तेल है। ये देखिए मीठा के साथ में नमकीन नाश्ता होगा। कुछ ऊपर हमारा बक्सा है सामान रखने वाला। ये देखो थाली निकाला, ये मेरा ऊपर में सारा बक्सा है। ये तेल बॉक्स है, इधर भी बक्सा है। ये तेल डला रहा है। ऊपर देवी देवता सारे भगवान हैं। ये देखो, अब उसके बाद बरस होगा। अरे देखो देखे जंगली काम देख लिया ना, मुंह में सटा दिया कर है। और देखो सिगरेट पी रहा है। लोगों को नहीं मिलेगा ना, इसी से गांजा भर के पी लेगा आदमी। चलो कोई बात नहीं, गर्म हो जाएगा। उतना तुम खाएगा? तो आप इतना कहिएगा, तेरा ज्यादा है। चलो निकालो सूजी निकालो। ये का चुन चुन का दे रहा है। ये हो गया सूजी, ये हो गया आज का नाश्ता। फिर दोपहर में देखते हैं क्या बनेगा। ये रास्ता, ये नया रोड बन रहा है, अभी पुलिया बना है। ये पुराना रोड है, ये नया रोड अभी बन रहा है। जब ये एमपी था तो उसी समय रोड सही था, इतना गड्ढा गर्दा नहीं था। ये छत्तीसगढ़ बनने के बाद बोलता आदमी तरक्की होता या कुछ नहीं होता। एमपी के टाइम में रोड भी टॉप एट सिंगल था, लेकिन टॉप एट ऑफ रोड उतारो चलाओ। इतना खड्डा हो गया है। मारुति वाला को दिन में लाइट जला के आना पड़ रहा है।
यहाँ ना रोड खराब है, रुक जाएगा जहाँ देखना होगा वहीं पर रुक जाएगा। ये देखिए सिंगल पुलिया, इसके आगे ढाबा आता है, थोड़ा रेस्ट मिलता है हम लोग को। ये पुलिया बना है। आज डीजल इतना महंगा हो गया है, हम लोग का ड्राइवरी में, स्टार्टिंग ड्राइवरी में 9 रुपये लीटर था। 6 चक्का गाड़ी, 9 रुपये लीटर डीजल, आज बढ़ते बढ़ते 100 रुपया हो गया। गाड़ी का चक्का भी बढ़ गया, डीजल का दाम भी बढ़ गया, महंगाई भी बढ़ गया। पहले 325 लीटर का टंकी आता था, हम लोग 9 रुपये के हिसाब से 3000 रुपया रखते थे। 3000 में टंकी फुल हो जाता था हम लोग का। आज तो 20,000, 25,000, 35,000। ये पालक बनेगा आज। पालक वाला परोठा बनबेन। ये है, ये आटा साना है, ये वैरायटी। ये आलू मेरा अभी चला रहा है, बस ज़्यादा मत चला। गाय जब टूटेगा ना रे आलू रे। ये देखिए, ये आपको बताते हैं कैसे बनता है पालक। ये प्याज की फ्राई तड़का बनने लग रहा है अभी। ये अभी इसको पूरा मल लिए है। हम लोग पास जुगाड़ नहीं है ना, यही हमारा जुगाड़ है। मल के ये आलू फ्राई करके निकाल लिए हैं। ये तड़का फ्राई करके पालक साग डाल दिए हैं, ये भी फ्राई हो रहा है। इसके बाद ये डलाएगा। ये देखिए, ये बढ़िया बढ़िया औरत नहीं सकेगा मेरा से, ठीक है। ये मेरा बचपन का केला है, ठीक है। केला, केला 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 की कला, कला। तो केला बोल रहा है। वीडियो तो फिर से बनाएंगे, ठीक है। चलो बन रहा है, वो कट पिट के हट जाएगा सब, लड़का हटा देगा। बोलो केला ना कला। जानवे करते हैं बंगाली, केला को क्या बोलेगा कोला, और कला को बोल देगा केला। जब ओरिजिनल इतना छोटा जब थे ना, अच्छा, तब से हमको रोटी बनाने सिखा दिया है। है देखिए, पीछे में मेरा ड्राइवर बैठा हुआ है। उतना छोटा गोदी में हम लेके आए थे गाड़ी में इसको। आज देखिए, इतना छोटा में गोदी में हम गाड़ी नहीं सीख पाए हैं। गोदी में लेके आए थे, गोदी से उतारते थे इसको, और वही टाइम रोटी बल रहा था ना रे। हम लोग खाना खाने का टाइम हो गया, खाना खाते हैं फिर सफ़र में निकलेंगे। ये देखिए, आज का सब्जी है पालक आलू, ये रोटी, ये है देसी घी। ये डाल दो। ये देसी घी है। ये देखिए, ठंडा में थोड़ा सा खाते हैं हम लोग, क्या करना है। ये लगा थोड़ा कम खाता है, छुएगा नहीं है ना। देखा, ये बदमाशी करता है, इसलिए इसको भी देते नहीं है। ये सोचता था एक ही दिन में मोटा जाए खा के। चलो हो गया सब तरफ बह गया तेरा।
हमको रात में ये रोटी के साथ ही घी अच्छा लगता है। चलो शुरू करते हैं खाना। चलो खाना खाओ। ये देखिए, बस बस मिला लिया। अब कितना मिलाएगा? देसी घी मिलता है, अभी तो बहुत रेट हो गया। चलो ठीक है।